चिड़िया की ममता। एक छोटे से जंगल में एक चिड़िया रहती थी जिसका नाम मीना था। वह अपने दो छोटे बच्चों के साथ एक पेड़ के घोंसले में रहती थी। बच्चे अभी छोटे थे और उनकी देखभाल करना मीना का सबसे बड़ा काम था। एक दिन जब मीना खाने की तलाश में बाहर गई थी, उसके दोनों बच्चे अचानक बीमार पड़ गए। उनके शरीर में गर्मी थी और वे ठीक से खाना नहीं खा पा रहे थे। मीना जब वापस आई तो उसने देखा कि उसके बच्चे ठीक नहीं हैं। वह बहुत चिंतित हो गई और उसने तुरंत उनकी देखभाल शुरू कर दी। मीना ने अपने बच्चों को गर्मी से बचाने के लिए पेड़ की छाया में रखा और उन्हें ठंडे पानी की बूंदें पिलाई। वह खुद भी भूखी प्यासी थी, लेकिन उसने अपने बच्चों की देखभाल को प्राथमिकता दी। वह जंगल में दवाइयां ढूंढने गई और अपने बच्चों के लिए सही खाना लाने की कोशिश की। धीरे धीरे मीना की देखभाल से उसके बच्चे ठीक होने लगे। वे फिर से खुशी से चहचहाने लगे और मीना के साथ खेलने लगे। मीना भी अपने बच्चों की सेहत देखकर बहुत खुश हुई और उसने राहत की सांस ली। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि माता पिता का प्यार और देखभाल कितनी महत्वपूर्ण होती है। मीना ने अपने बच्चों के लिए अपनी सारी जरूरतें भुला दी और उनकी सेहत के लिए हर संभव प्रयास किया। उसकी ममता और समर्पण ने उसके बच्चों को बीमारी से उबार लिया।